जैसे ही मौसम करवट बदलता है तो अक्सर देखने को मिलता है कि हमें कई तरह की बीमारी अपनी चपेट में ले लेती है। लेकिन अगर बात बरसात के मौसम की जाए तो बरसात का मौसम आते ही वातावरण में संक्रमण बढ़ जाता है, जिसका सबसे ज़्यादा असर बच्चों पर पड़ता है। इस मौसम में उनको सर्दी जुकाम के अलावा काली खांसी की समस्या होने का खतरा बना रहता है। इसके साथ ही आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दें कि ये बीमारी संक्रमण के कारण होती है। इसमें शरीर में दर्द, उल्टी जैसा मन, सर्दी जुकाम और हल्का बुखार होता है। ऐसे में घरेलू उपायों को अपनाकर काली खांसी से निजात पाई जा सकती है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे काली खांसी से बचने के कुछ घरेलू उपायों के बारे में। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें कि अगर आप काली खांसी की समस्या से परेशान हैं तो ऐसे में आप काली मिर्च और तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल कर अपनी समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए आप दोनों चीज़ों को बराबर मात्रा में पीस लें, इनकी छोटी छोटी गोलियां बना लें और अब दिन में एक एक गोली को 3 से 4 बार सेवन करें। ऐसा करने से आप कुछ दिनों में काली खांसी से निजात पा सकती हैं। इसके अलावा काली खांसी से राहत पाने के लिए आप लौंग का सेवन कर सकते हैं। इसके लिए आप पहले से 2-3 लौंग को आग पर भून लें और फिर इसे शहद के साथ मिलाकर सुबह शाम सेवन करें। इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। साथ ही काली खांसी की समस्या से बचने के लिए आप गन्ने के रस में 60 ग्राम मूली का रस मिला लें और कुछ दिनों तक इसका सेवन करें। यह आपकी समस्या को जड़ से ख़त्म कर देगा। क्योर एंड हेल्थ डेस्क से रिजवान खान की रिपोर्ट।